हेलो बच्चों, चलो बच्चों आज हम लोग जानेंगे 20 क्रॉलिंग एनिमल्स नेम इंग्लिश टू हिंदी अल्फ़ाबेट्स। चलो बच्चों, देखो बच्चों ये क्या है बच्चों। ये है बच्चों मिलीपीट। मिलीपीट को हिंदी में 1000 पाँव कहते हैं। इसके बहुत सारे पाँव होते हैं और ये बहुत धीरे धीरे चलता है। चलो बच्चों आगे बढ़ते, देखो बच्चों ये क्या है। सेंटीपीड। सेंटीपीड को हिंदी में कनखजूरा कहते हैं। यह तेज चलता है और बहुत ही जहरीला हो सकता है। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं बच्चों। देखो बच्चों ये क्या है। देखो बच्चों ये स्नेक है। स्नेक को हिंदी में सांप कहते हैं। ये रेंग कर चलते हैं और बहुत ही जहरीले होते हैं। ये देखो बच्चों ये है लिजर्ड। लिजर्ड को हिंदी में छिपकली कहते हैं। ये दीवार पर भी चल सकती है। चलो बच्चों आगे बढ़ते, देखो बच्चों ये क्या है। ये है क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल को हिंदी में मगरमच्छ कहते हैं। यह पानी और जमीन दोनों पे चलता है। चलो बच्चों आगे देखते हैं। ये देखो बच्चों टर्टल। टर्टल को हिंदी में कछुआ कहते हैं। ये बहुत धीमी गति से चलते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं बच्चों। टॉर्टोइस। टॉर्टोइस को हिंदी में स्थली कछुआ कहते हैं। यह जमीन पर भी रहता है। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चों ये क्या है। यह देखो बच्चों स्नेल। स्नेल को हिंदी में घोंघा कहते हैं और ये बहुत धीरे चलता है। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चों ये क्या है। यह देखो बच्चों स्लग। स्लग को हिंदी में नंगा घोंघा कहते हैं और ये बिना खोल का होता है। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चों ये क्या है बच्चों। ये है बच्चों कैटरपिलर। कैटरपिलर को हिंदी में इल्ली कहते हैं। ये पत्ते खाकर बड़े होते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते, देखो बच्चों ये क्या है। ये बच्चों अर्थवर्म है। अर्थवर्म को हिंदी में केचुआ कहते हैं। ये मिट्टी के अंदर रहते हैं। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चों ये क्या है बच्चों। ये है स्पाइडर। स्पाइडर को हिंदी में मकड़ी कहते हैं और ये जड़ बनाती है। चलो बच्चों आगे बढ़ते, देखो बच्चों ये क्या है। ये है एंट। एंट को हिंदी में चींटी कहते हैं। ये छोटी और मेहनती होती है। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। देखो बच्चों ये क्या है। ये है बीटल। बीटल को हिंदी में भ्रंग कहते हैं और ये जमीन पर रेंगता है। चलो बच्चों आगे बढ़ते, देखो बच्चों ये क्या है बच्चों। स्कॉर्पियन। स्कॉर्पियन को हिंदी में बिच्छी कहते हैं। इसके पूंछ में जहर होता है। चलो बच्चों आगे बढ़ते, देखो बच्चों ये क्या है। ये है कोमोडो ड्रैगन। कोमोडो ड्रैगन को हिंदी में कोमोडो ड्रैगन ही कहते हैं। ये बड़ी छिपकली की तरह होती है। ये देखो बच्चों ये है मॉनिटर लिजर्ड। मॉनिटर लिजर्ड को हिंदी में गोह कहते हैं। ये जमीन पर रेंगती है। चलो बच्चों आगे बढ़ते, देखो बच्चों ये क्या है बच्चों। गेको। गेको को हिंदी में घर की छिपकली कहते हैं। ये दीवार पर रेंगती है। ये है बच्चों कमेलियन। कमेलियन को हिंदी में गिरगिट कहते हैं। ये अपना रंग बदल सकता है। वीडियो अच्छा लगा हो बच्चों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। थैंक यू बच्चों।